ناظرین، جیسا کہ آپ نے ایک مثال سنی ہوگی کہ جب مصیبت آنی ہوتی ہے تو وہ بتا کر نہیں آتی، آج کے اس ایپیسوڈ میں وحشت ناک کی ٹیم آپ ناظرین کو دو مخصوص جگہوں پر لے کر جائے گی۔ سب سے پہلے تو وحشت ناک کی ٹیم نکلی آپ کی فرمائش پر شری سینما جانے کے لیے، لیکن جیسے ہی شری سینما پہنچی تو ان کو پتہ لگا کہ اب وہاں وہ سینما مسمار کر دیا گیا ہے۔ ہمارے وہاں پہنچتے ہی بہت سارے شواہد ہمیں دکھنا شروع ہو گئے تھے، اور ہمیں یہ بھی دکھ رہا تھا کہ اس جگہ کی کیسی خراب حالت ہو چکی ہے۔ جیسے ہی وحشت ناک کی ٹیم نے اپنی ریسرچ شروع کی، وہیں کے ایک رکھوالے نے وحشت ناک کی ٹیم کو بتایا کہ اب یہاں کچھ نہیں دکھتا، جو کچھ دکھائی دیتا تھا وہ اب ختم ہو چکا تھا۔ وحشت ناک کی ٹیم کے وہاں تھوڑی دیر ٹھہرنے کے بعد ایک اور صاحب آئے اور انہوں نے یہ بیان کیا کہ آج بھی شری سینما کے اس تھیٹر کے پاس ایک صوفہ ہے جہاں رات 12 بجے کے بعد کئی غیر انسانی مخلوق کو دیکھا گیا ہے، جو کہ ایسا لگتا ہے جیسے کہ فلم دیکھ رہی ہوں۔ جیسے ہی وحشت ناک کی ٹیم نے اپنا پروگرام سٹارٹ کیا، اسی کے دوران میں ان کے ساتھ ایک اور حادثہ پیش آیا، اور وہ یہ تھا۔ السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے ارمان اور آپ دیکھ رہے ہیں وحشت۔ آپ سب کے کہنے پر، بہت زیادہ اصرار کرنے پر، آج ہم اس جگہ پر آئے جو بہت ہی مشہور رہی ہے اپنے دور میں۔ اسے کہتے ہیں شیرین سینما۔ جس جگہ میں کھڑا ہوں، ٹھیک یہیں بیٹھنے کے لیے چیئرس لگی تھیں، اور ٹھیک میرے کیمرہ مین کے پیچھے ایک بڑی سی اسکرین ہوا کرتی تھی، لیکن اب اس سب چیزوں کو مسمار کر دیا گیا ہے۔ لیکن ہم نے یہاں آ کر جب یہ جاننے کی کوشش کی کہ اس مسمار ہونے کے بعد بھی یہاں پر کیا کوئی واقعات ہوئے ہیں، تو ہمیں یہ بتایا گیا کہ جگہ توڑ دی گئی ہے، ختم کر دی گئی ہے، لیکن پھر بھی یہاں پر وہ پیرانارمل ایکٹیویٹیز ابھی بھی ہوتی ہیں۔ اور ایک اہم حصے کو پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے، میں آپ کو اب وہ جگہ دکھاؤں گا جسے کہا گیا ہے کہ وہاں پر ابھی بھی مغرب کے فوراً بعد آوازوں کا آنا، چیزوں کا محسوس ہونا، تنگ کرنا شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو آئیے اب میں آپ کو ادھر لے چلوں۔ وحشت ناک کی ٹیم کو وہاں سے جانے کا کہا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو یہ بھی کہا گیا کہ اگر آپ نے یہاں پروگرام کیا تو وہ آپ کے لیے خطرے سے خالی نہیں ہوگا۔ نہیں جھٹلا سکتا، اور اتنی کلیئر ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے پروگرام میں آپ نے دیکھا تھا کہ وحشت ناک کی ٹیم کا انکاؤنٹر ایک ہندو جن سے ہوا تھا، تو اب اس سکول کی کہانی سننے کے بعد وحشت ناک کی ٹیم تیار تھی۔ وحشت ناک کی ٹیم اب شری سینما سے نکل کر اس نارتھ کراچی کے سکول میں جا پہنچی تھی جہاں پر انکشاف ہوا ہے کہ کئی دفعہ اسٹوڈنٹس کو وہاں پر
जिन्नात की मौजूदगी महसूस हुई है। उस स्कूल के अंदर पहुंचते ही वैशतनाग की टीम अब तैयार थी आसेब और जिन्नातों से मुलाकात के लिए। कल हम न्यू कराची में बने एक स्कूल में गए जहाँ हमें पता लगा कि बहुत ज़्यादा वाकयात होते रहे, और उस स्कूल में जो है वो को एजुकेशन है और एक लड़कों का डिपार्टमेंट है और एक लड़कियों का डिपार्टमेंट है। तो हमने सुना था कि जो लड़कियों का डिपार्टमेंट है जहाँ पर सिर्फ गर्ल्स होती हैं वहाँ पर कुछ ऐसे वाकयात होते रहे हैं। मेल में बताया गया कि एक दफ़ा वहाँ ऐसा कुछ हुआ कि एक लड़का जो है अपनी बॉल उठाने के लिए जब वो छत पर चढ़ा तो उसने देखा कि उस बॉल पे बहुत सारे सांप लिपटे हुए हैं और छत पे भी बहुत ज़्यादा कुछ तादाद में सांप मौजूद हैं, और वो गिरा, ऊपर से नीचे गिर गया। और जब बाकी के लोगों ने, उसके फ्रेंड्स ने वहाँ जाकर देखा, मतलब ऊपर चढ़ के छत पर, तो पता लगा कि वहाँ तो ऐसा कुछ है ही नहीं। और हमने भी ये जानने की कोशिश तो वहाँ बहुत की कि ऐसा क्या है उस छत पर, लेकिन वहाँ चढ़ना पॉसिबल नहीं था। और इस तरह के वाकया तो बहुत ज़्यादा बताए गए जिसमें लड़कियों का मर्डर है, कि काट दिया, कट पड़ गए लड़की के जिस्म के किसी भी हिस्से पर, कहीं भी खून बहने लगा, इस तरह की कुछ वाकया वहाँ बहुत ज़्यादा मौजूद थे। और वहाँ जो हमने देखा वो आप देखेंगे तो आप मतलब हैरान रह जाएंगे, क्योंकि हमने वहाँ काम किया ही नहीं, हम कर ही नहीं पाए, जबकि हम ये सोच कर जाते हैं कि कोई भी चीज़ हो, कैसी भी चीज़ हो, हमने उससे बात करनी है या उसकी मौजूदगी को आपको दिखाना है। लेकिन वहाँ कुछ ऐसा था कि बोलने की तो हिम्मत ही नहीं थी। और जब वहाँ के जो उस स्कूल को जो लोग देखते हैं, जो वहाँ रहते हैं, जो उसका ख्याल रखते हैं, तो उनसे जब हमने बात की तो उन्होंने भी हमें यही बताया कि यहाँ तो मतलब आप बैठे हुए हो तो टीचर्स के जाने के बाद भी आप कुछ टीचर्स को देख सकते हैं। एक बंदा है, एक आदमी है, एक आदमी की शक्ल में एक चीज़ है जो वहाँ चलती है, घूमती है, और जो लोगों ने खुद देखी है, और वो भी आप देखेंगे। और वहाँ सबसे इम्पॉर्टेंट था कि कैप्चरिंग तो हम हर जगह पर करते हैं, जहाँ भी हम जाते हैं उस लोकेशन की कुछ ना कुछ पिक्चर्स को ज़रूर लेते हैं। लेकिन जब यहाँ पर हमने पिक्चर्स ली और एक ख़ास मखसूस जगह पर जब हमने पिक्चर्स ली तो हमने देखा कि वहाँ पर उस एक्स्ट्रा इफेक्ट में एक ऐसी चीज़ आ रही है जो मतलब शायद कोई भी नहीं जुटला सकता, और इतनी क्लियर है कि जिसकी कोई हद नहीं है। नाज़रीन, जैसे कि पिछले प्रोग्राम में आपने देखा था कि वैशतनाग की टीम का एनकाउंटर एक हिंदू जिन से हुआ था, तो अब इस स्कूल की कहानी सुनने के बाद वैशतनाग की टीम तैयार थी। वैशतनाग की टीम की रिसर्च के मुताबिक जिन आवाज़ों का जिक्र किया गया था, अब वैशतनाग की टीम उन आवाज़ों की मुंतजर थी। हाँ, बहुत पुराना, इसलिए जब से स्कूल बंद, जब से स्कूल भी नहीं बना था। अच्छा, जब से बन जाता भाई। नहीं यार, ये हमें साफ बता देना तो बैठोगे क्या है। अच्छा, क्या नहीं भाई, करे कवर करे थोड़ा सा भाई।
अगर आर्थिक वगैरह का मामला भी है तो उसको नहीं है, कुछ नहीं, किसी को भी दिन में नहीं होते। जैसे दहशतनाक की टीम ने अब उस स्कूल का दौरा करना शुरू कर दिया था। जैसे ही हम क्लासरूम्स के पास जाते रहे, हम दहशत से और करीब होते गए। जैसे ही वहशतनाक की टीम उस कॉरिडोर तक पहुंची तो उनको एक अजीब रोशनी नजर आई। वहशतनाक की टीम को यह भी बताया गया कि एक ऑडिटोरियम के पास जो कुर्सी है वहां एक खातून दम तोड़ गई थी, और उसकी वजह यह थी कि वो अपनी मरी हुई बेटी को ढूंढने के लिए हर रोज स्कूल आया करती थी और उसी इंतजार में वो फौत हो गई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो नाज़रीन, ये वो पेड़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ कोई पत्थर फेंको, मतलब या तो वो रिटर्न आ जाता है, सुनने में ऐसा भी आया, या फिर यहाँ से आवाज़ आती है। तो अभी मैं यहाँ एक पत्थर फेंक कर देखूँगा और देखता हूँ कि मुझे कोई रिस्पॉन्स मिलता है या नहीं। आएगा भाई, जैसे कि मैं ये देखिएगा, अब मिसाल मतलब कोई भी फेंकता होगा तो बस ऐसे ही फेंकता होगा। यार ऐसा कुछ खास सुनने में तो नहीं आ रहा है, क्योंकि ये स्कूल जो है वो रोड पर है, मेन रोड पर है, तो हमें कुछ गाड़ियों की आवाज़ भी आ रही है, लेकिन ऐसा कुछ सुनने में तो नहीं आ रहा है। लेकिन वहशतनाक की टीम को अब उस लड़की की चीखों की आवाज़ें आना शुरू हो गई थी, और जैसे ही वहशतनाक की टीम ने और मज़ीद अपनी रिसर्च शुरू की तो उसी दौरान उनका इनकाउंटर एक बदरू से हुआ। जिस पीपल के पेड़ का जिक्र वहां के एक माली ने किया था, अब हम आपको उसकी ये एक्सक्लूसिव बातें सुनाएंगे जिसमें उसने इंकशाफ किया कि वो स्कूल में रहते हुए मगरिब के बाद क्या क्या देखता है और सुनता है। नहीं यार, ये साफ बता देंगे तो बैठोगे क्या है यार? नहीं भाई, करे कवर करे थोड़ा सा भाई, अगर आर्थिक वगैरह का मामला भी है तो उसको नहीं है, कुछ नहीं, किसी को भी दिन में नहीं होते। जैसे कि रात को आपने आते ही दिन में, अच्छा क्या चीज़, जैसे कि किसी को परेशान नहीं करते। अच्छा अच्छा, परेशान नहीं करते? नहीं यार, लेकिन मौजूदगी है। इन सारे इंकशाफात के बाद दहशतनाक की टीम ने मुनासिब नहीं समझा कि वो और मजीद उस स्कूल में रुकते। बज़ाहिर तो स्कूल एक पढ़ने की जगह है, लेकिन कभी कभी
وہاں بھی آسیب اور جنات کا سایہ مل سکتا ہے۔ ہوشیار رہیے اور اپنا خیال کیجیے۔ آج وحشت کی ٹیم پہنچی ہے پی سی ایچ ایس بلاک 6 میں، جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ ہل پارک کے اطراف کے اندر بہت ساری غیر انسانی مخلوق کو دیکھا گیا ہے۔ وحشت کی ٹیم کے ریسرچ کے مطابق ہمیں ایک ای میل موصول ہوئی اور اس ای میل میں ایک ویڈیو بھیجی گئی جو کہ ہل پارک کے اطراف کی بنی ہوئی تھی، اور اس میں یہ بھی دکھایا گیا کہ کیسے ایک بدرو کو اسی روڈ پر دیکھا گیا۔ آگے اسی ایپیسوڈ کے اندر ہم آپ کو وہ ویڈیو دکھائیں گے۔ پہلی دفعہ ہماری گزارش ہے کہ کمزور دل کے افراد اس پروگرام کو نہ دیکھیں اور بچوں کو اس پروگرام سے دور ہی رکھیں۔ Oh!
सर सुना है यहाँ पर हील पार्क में या इसके पास आसपास के अतराफ में जो बाहर एक रोड है जिसपे पेड़ वगैरह आ रहे हैं, तो सुना है यहाँ पर रात को 1 बजे के बाद कुछ एक्टिविटीज़ को देखा गया, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ है, तो क्या इसमें कुछ सच्चाई है, कुछ हकीकत है? कह भी सकते हैं, नहीं भी कह सकते हैं भाई, कह सकते हैं इसलिए कि ये तो अल्लाह की मखलूक है। बिल्कुल ठीक है, ये इसका ना होना इनकार करना तो हमारे उसमें नहीं है। ठीक है, दूसरी बात ये है कि जो हमने सुना है कि वीरानियों में ये लोग पाए जाते हैं। बिल्कुल ठीक है, हो सकता है वहाँ पे भी हो, तो मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा इसके अंदर। ठीक है, हो भी सकता है भाई, हो भी सकता है, क्योंकि हम तो यही सुनकर आए हैं कि हमें यहाँ बताया गया है कि यहाँ पर कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हैं, किसी को देखा गया है चलते फिरते टहलते हुए, तो आपने क्या बिल्कुल भी आपको इस बारे में कुछ है ही नहीं इल्म, या आपने पर्सनली नहीं देखा लेकिन सुना है? पर्सनली ना देखा है मैंने और ना मैंने सुना है। अच्छा, ऊपर के एरिए में कहीं हो सकता है क्या, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा मतलब सन्नाटा भी रहता है और पब्लिक कम जाती है, यहाँ तो मेन इसमें एरिए में बैठे हैं सब, सही ऊपर हो सकता है, मे भी पॉसिबल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है अरमान और आप देख रहे हैं दहशत। आज हम आए हैं हील पार्क के एतराफ में होने वाली एक्टिविटीज़ को देखने। कहा जाता है कि यहाँ आसपास हील पार्क आने वाले रोड पर कुछ एक्टिविटीज़ को, कुछ गैर इंसानी मखलूक को देखा गया। आज हम उसकी हकीकत को यहाँ देखने आए हैं और हम अब आपको लेकर चलेंगे ऐसी कुछ जगहों पर जहाँ पर महसूस की जा सकती हैं उन पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ की आवाज़ें, हरकतें। आइए आपको ले चलते हैं, लेकिन इसके आगे शायद कोई पक्का है सब कुछ, तो आगे का तो अभी देखते हैं हम, लेकिन आप ये गौर से देखिए, ये पूरा एक पैर जो है वो बना हुआ है। वहशत की टीम अब वहाँ हिल पार्क से अपना सर्वे ख़त्म कर एतराफ़ के एरियाज में जाने के लिए तैयार थी, लेकिन रास्ते में ही उनको एक चीज नजर आई, एक काला कुत्ता। वहशत की टीम अब उस घर की तरफ निकल पड़े थे जिस घर के एतराफ में उसी बदरू को देखा गया था। जैसा कि नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये जगह खौफ की अलामत देती है, और अक्सर कहा जाता है कि वह बदरू यहां भी पाई जाती है। जैसे ही वहशत की टीम उस घर के एतराफ पे पहुंची, वहां उनका एनकाउंटर उसी बदरू से हुआ। ये वो घर है जिसके बारे में बहुत बयान किया गया है कि अक्सर औकात वो बदरू हिल पार्क से निकलकर इसी घर में नजर आती है। वहशत की टीम अब अंदर जाने के लिए तैयार है। आइए सुनते हैं उसी घर के मालिक की कहानी उसी की जुबानी। हाँ, ये मेरे ही है,
स्कूल के वजह से 4-5 साल 7 साल हो गए और खाली है, फिर खाली था मगर उसके बाद हॉन्टेड बन गया। फिर वो ठीक है नादिन, यहाँ की हैबत तो नाकाबिले बर्दाश्त है और इस कदर का हब्स है कि हमें नॉर्मली भी यहाँ सांस लेना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है यहाँ सांस लेना इस वक्त इस लोकेशन पे। और आप अगर सोचें तो देखें कि कितने टाइम से बंद है कि यहाँ इतनी बड़ी बड़ी घास जो इस वक्त उग चुकी है उग चुकी है। जी दोनों जी, हमें अभी भी यहाँ चलने की आवाज़ आई और हम उस जगह से हटे, लेकिन अब जब हम जिस तरफ हम हमारे कैमरामैन ने देखा था तो आप देख सकते हैं कि वहाँ ये पैर जो है बना हुआ है, लेकिन इसके आगे शायद कोई पक्का है सब कुछ, तो आगे का तो अभी देखते हैं हम लोग। लेकिन आप ये गौर से देखिए, ये पूरा एक पैर जो है वो बना हुआ है। अभी आए हुए हमें यहाँ ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, मैक्स हमने शायद 1 घंटा ही गुजारा होगा, लेकिन इतना जल्दी तो कहीं पे भी कुछ नहीं हुआ। तो जी नाज़रीन, उस बिल्डिंग में हम मौजूद हैं इस वक्त और आप यहाँ की हालत देख सकते हैं। यहाँ पहले एक घर होता था और उस घर को तोड़वा कर यहाँ एक स्कूल बनाया गया है कि बहुत शॉर्ट टाइम की एक एक्टिविटी होगी भाई, सुबह ही सुबह लोग आएंगे, बच्चे आएंगे, पढ़ेंगे और चले जाएंगे। लेकिन उस सुबह सुबह के होने में भी यहाँ इतना कुछ महसूस किया गया जो स्कूल को भी आखिरकार यहाँ तोड़ना ही पड़ा। और अगर आप महसूस कर सकें तो यहाँ उन आवाज़ों को महसूस करें जो अजीब अजीब तरीके से आ रही है। अरमान वो कोने में गया, क्या हो गया, क्या हो गया? जी तो भाई, हम वापस उस जगह पर आए हैं जहाँ पर हमने देखा था कि हमें कुछ नज़र आया और फिर हमने उसी जगह पर पाँवों को देखा, पाँवों को नहीं देखा, वो एक ही पाँव है, उसके आगे तो कुछ नहीं चल पाया। जैसे कि मैं बताऊँ आपको, जब हम कोने की तरफ जाएंगे, उस कोने की तरफ जाएंगे और वहीं जब वो घर था तो वहाँ बेडरूम था एक, और सुना है जब ये स्कूल था तो वहाँ एक क्लास था। तो जो भी होता था, क्या हो गया, क्या हो गया? यार अरमान, अरमान क्या हुआ यार? अरमान पीछे रो, अरमान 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 सुन रहे हो तुम? अरमान मैं कुछ कह रहा हूँ, क्या हुआ अरमान तुम्हें? अरमान अरमान वहशतनाक की टीम वहां से भागने पर मजबूर हो गई और जब पलट कर देखा तो हमारा होस्ट अरमान वहां मौजूद नहीं था।
کافی کھوج کے بعد ہمیں ارمان اسی روڈ پر نظر آیا. اور ارمان تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ اتنی دیر سے ٹیم تمہیں ڈھونڈ رہی ہے ارمان. ارے بھائی کچھ بول رہا ہوں میں یار. یہ کیا پیچھے؟ ارمان میں کچھ بول رہا ہوں تم سے. دہشتناک کی ٹیم کا ہوسٹ ہمیں مل گیا تھا لیکن یہ کیا ہوا؟ وحشتناک کی ٹیم کو اب معلوم ہو گیا تھا کہ جس جن نے ان کے ہوسٹ کو پکڑ رکھا تھا وہ ایک ہندو جن تھا. ہوش میں آؤ تھوڑا. ارمان ارمان کیا کر رہے ہو تم؟ ارے استغفر اللہ ارمان ایسے نہیں کرتے. ارمان ارمان ہوش میں آؤ بیٹا, ایسے نہیں کرتے. ارمان طبیعت کیسی ہے ابھی؟ صحیح ہے؟ بھاری بھاری ہو رہا ہے یار جسم. وہ ابھی تو ٹھیک ہو نا؟ ابھی مطلب اچھا کیا ہو؟ یہ کیا پوزیشن ہے ارمان؟ ٹھیک ہو؟ کچھ محسوس کچھ فیلنگ تو طبیعت میں؟ کچھ بھی نہیں. دکھ رہا ہے جی سب, دکھ رہا ہے. اپنے ہوش و آواز میں ہو؟ پہچان رہے ہو سب کو؟ پکا زیادہ بہتر جا رہے. یار ساگر بھائی یہ یار اصل میں شون بھائی بات یہ ہے کہ جہاں جس لوکیشن پہ ہم گئے ہے تو بہت پرانی, اور کچھ ایسے معاملات وہاں بظاہر نہیں دکھے ہمیں, لیکن ہمارے ٹیم ممبر کے ساتھ ایسا حادثہ ہو جانا کہ ان کے اوپر دماغ کے اوپر ان کے وہ چیز حائل ہو گئی جو کہ ہمیں نظر نہیں آئی. اب جب وہ دماغ پہ حائل ہو گئی اور وہ اس طرح کی وہ حرکتیں کرنے لگا کہ شوٹنگ کے دوران ہی اس نے ہم پر مطلب اٹیک کرنے چاہا, تو ہمیں خود نہیں پتہ چلا کیا جانا اس کو ہوا کیا. بظاہر وہاں کچھ نہیں دکھا ہمیں, بظاہر کوئی ایسی ہمیں آہٹ محسوس نہیں ہوئی, بظاہر ایسا کچھ نہیں ہوا, لیکن اچانک سے ایسا ہو جانا تو یہ بھی پوسیبل ہے کہ اندیکھا وجود کہیں سے بھی کسی پہ بھی حملہ کر سکتا ہے. اب اس کے دماغ پہ ایسی چیز ہائل ہوئی, سارے رستے اس نے ایک نازیبہ الفاظوں کا استعمال کیا, اور سیدھی حرکتیں کری جس کی ویسے ہم خود ابھی تک پریشان ہیں کہ ابھی تک اس کا وہ پراپرلی طور پہ ٹھیک نہیں ہو سکا ہے. لہٰذا اب ہم دیکھتے ہیں آگے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. باقی وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ ابھی اس کو ہم گھر فوری طور پہ گھر لے جائیں یا کسی ہاسپٹل میں لے کے جائیں. ہم تو خود سمجھ نہیں پا رہے کہ ایسا ہوا کیا. یہ پہلی بار ہوا تھا کہ وحشتناک کی ٹیم کو ایک ایسی بدرو کا سامنا کرنا پڑا جو ایک ہندو تھی. ریسرچ کے بعد معلوم ہوا کہ وہاں جو بدرو نظر آتی تھی اس کا ہندو مذہب سے تعلق. ہوشیار رہیے اور اپنی حفاظت کیجیے. کراچی یونیورسٹی کے ایک فارمیسی ڈپارٹمنٹ کے اندر کہتے ہیں کہ وہاں ان کو کچھ آوازیں سنائی دیتی ہیں, ایک لڑکی بھی دکھتی ہے, کچھ روشنی کا معاملہ ہے. کیا معاملہ ہے یہ؟ میں کراچی یونیورسٹی کے جو ہے وہ ایپیڈیمیولوجی کا ایکسپرٹ رہا ہوں. سندے بہت
क्योंकि वहाँ वहाँ पर कुछ बोलते बोलते थे यार वो ऐसा फील होता है, रोशनी आती है, लाइटें आती हैं, लेकिन बस ऐसा बिल्कुल फील नहीं हुआ। मुझे मेरे दोस्त बताया करते थे कि यहाँ पे इस तरह के सीन क्रिएट होते हैं, क्योंकि शाम में जब होता था मैं वहाँ से अपने क्लासरूम से निकल जाया करता था। मुझे इस तरह की फील प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुई, क्योंकि लोगों से मैं दोस्तों से बहुत सुना है कि यहाँ पर रोशनी आती है, लाइट आती है, कुछ चीज़ों की आवाज़ आती टूटने की और आती है वो चीज़ गायब हो जाती है, सिटी की बात भी आती है, लेकिन ये कि मेरे सामने की चीज़ पेश नहीं सामने नहीं आई सामने। कराची यूनिवर्सिटी के बारे में हमने लोगों से बहुत कुछ सुना था, इसलिए हम उसे कवर करने वहाँ गए। वहाँ जाकर हमने तो कुछ या बहुत कुछ फील किया, और लोगों ने जो कमेंट्स किए उसके हिसाब से भी लगा कि वहाँ कुछ हो है। वही देखने पर हम वहाँ गए, हमें लोग नज़र आए, और टीम मेंबर्स के कम होने की वजह से हम वहाँ प्रॉपर तरीके से काम तो नहीं कर पाए। लेकिन लास्ट प्रोग्राम जो आपने हमारा देखा था गुलशन की एक बिल्डिंग को हमने जो कवर किया था, तो वहाँ पर हमारे साथ कुछ ज़्यादा ही हादसा हुए और हमारे टीम मेंबर्स बीमार रहे और अब तक रिकवर, तो इसलिए हम वहाँ अकेले ही गए और जितना कर सके कवर किया। आज के इस एपिसोड में वैशतनाग की टीम पहुंची कराची यूनिवर्सिटी की एक मशहूर डिपार्टमेंट डी फार्मेसी के डिपार्टमेंट में, जहां ये कहा जाता है कि एक लड़की किताबें पकड़े हुए लोगों को 2 बजे के बाद नजर आती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, तो आज हम केयू के उस डिपार्टमेंट में आए हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ एक लड़की की एक्टिविटीज़ दिखाई देती है। इस डिपार्टमेंट के बारे में इतना कुछ सुनकर आज हमारी टीम यहाँ आई है ये जानने के लिए कि क्या वाकई ही यहाँ वो एक्टिविटीज़ होती हैं। जबकि अगर देखा जाए तो दिन के वक्त यहाँ बहुत से लोग होते हैं, टीचर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, यहाँ लोग आते हैं जाते हैं। बावजूद इसके कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ पर एक ऐसी लड़की को देखा जाता है जो हाथों में किताब लिए लोगों को नजर आती है। जी नाज़रीन, तो अब हम जिस जगह पर जा रहे हैं वो मेन जगह है जहाँ पर अक्सर और बेशतर लोगों ने हमसे शिकायत की और बताया कि यहीं उस एक्टिविटी को हमने या उन्होंने महसूस किया है। तो अब हम ठीक उसी जगह पर पहुंच रहे हैं और आप सामने देख सकते हैं यहाँ की वहशत हम यहीं से महसूस कर सकते हैं। कुछ आवाज़ें जो हमें मुस्तकिल सुनाई दे रही हैं, और ये देख सकते हैं आप। जी तो नाज़रीन, ये वो जगह है जहाँ पर अक्सर और बेशतर कुछ चीज़ों को देखा गया है। आप इन पेड़ों को देखिए, तेरी ही आवाज़ गूंज रही है, और यहाँ एक अजीब सा वो तेरी ओए, अजीब सा वो तेरी ओए। जी नाज़रीन, तो जो रोड आप मेरे पीछे देख रहे हैं यहाँ अक्सर उसको टहलते हुए देखा गया है। इस रोड पे वीरानियत नज़र आ रही है, देखना चाहूँगा कि क्या यहाँ वाकई कोई नज़र आता है। कुछ नज़र आ रहा है? नहीं यार, अभी तक तो नहीं यार। अरमान, खामोशी कितनी है यार, बहुत ज़्यादा खामोशी है। और आप चांद को ज़रा देखें, अपने उरूज पर है। जी ना जी, तो अब हम जिस रोड पर हैं ये वो रोड है जहाँ उसे टहलते हुए देखा गया, और मैं इस इंतज़ार में हूँ कि शायद मुझे यहाँ कुछ देखने को मिले, क्योंकि पिछले 2 घंटे से तो मुझे यहाँ ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया। और अब मैं देखूँगा कि शायद मुझे यहाँ कुछ ऐसा दिख जाए जो मैं यहाँ देखने आया हूँ। आप इस जगह को देख सकते हैं। ये क्या था पीछे? वो रोशनी जिसके अक्सर देखे जाने का इंकशाफ किया गया था, अब हमें नए फार्मेसी के डिपार्टमेंट पर नजर आ गई थी।
और वो रोशनी इतनी तेज थी कि वहां खड़े किसी भी इंसान को अंधा कर सकती थी। तो अब हम जिस जगह पर हैं, यहाँ की वीरानियत को आप देख सकते हैं, और जो लोगों ने बातें की हैं उन बातों में यहाँ भी एक कुर्सी का जिक्र था, एक चेयर का जिक्र था, जिसके ठीक पास मैं खड़ा हूँ। कहा जाता है कि इस कुर्सी पे भी अक्सर उसे बैठा देखा गया है, और ये वो दरख्त है जिसके बारे में लोग कुछ ना कुछ कहते ही रहते हैं, और यहाँ वो अपनी किताबें रखकर अक्सर बैठती है। आइए मैं आपको आगे और कुछ बताता हूँ। तो ये वो जगह है जो दहशतनाक लग रही है। यहाँ कोई भी मौजूद तो नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ कुछ खाने पकाने की चीज़ें रखी हुई हैं, जैसे यहाँ कोई एक्टिविटी होगी। लेकिन अगर आप गौर करें तो उस कुर्सी को देखें, एक अजीब सी बदबू थी वहाँ जहाँ ये कुर्सी थी, और इस कुर्सी पर अजीब अजीब तरीके के निशानात थे। उन निशानातों को गौर करने के बाद ऐसा लग रहा था कि जैसे वहां किसी ने खून की होली खेली थी। इन सारे वाकयात से गुजरने के बाद हमारी टीम ने यह सोचा कि वहां से जाने में ही आफियत है, लेकिन फिर अचानक वहां की एक लाइट बुझ गई। क्या कराची यूनिवर्सिटी के ई फार्मेसी डिपार्टमेंट के वाकयात सच है, ये तो वक्त ही बताएगा। जब मैं कराची यूनिवर्सिटी अपने टीम मेंबर्स के पास स्टेशन पे पहुंचा, जहां पे वो शूटिंग कर रहे थे इस प्रोग्राम की, तो मैंने देखा कि टीम मेंबर्स घबराए हुए। मैंने जब वाकयात जानने की कोशिश की तो नहीं आया, लेकिन मैंने उनको बोला आप रिकॉर्डिंग शुरू करें। रिकॉर्डिंग शुरू करते हुए जब एक सीन पे हम पहुँचे जहाँ पे लाइट्स एकदम से ऑफ हुई, उसके बाद मैं खुद भी घबरा गया, थोड़ा खौफ आ गया कि वल्लाह आलम क्या चीज़ है यहाँ पे जो ये सारी चीज़ें करवा रही हैं। मैंने उसी वक्त बिल्कुल ही फौरन ही अपने तमाम टीम मेम्बर्स को बोला कि अब जो है यहाँ से शूटिंग को वाइंड अप किया जाए और वापस रवाना हुआ जाए। तो ये वाकया इसी तरह हुआ, और फिर हम सब जो है वापस प्रोग्राम जल्दी ख़त्म करके वहाँ से चल। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम पीपल, दिस इज योर होस्ट शॉन एंड द प्रोग्राम इज कॉल्ड नकारा हक। मैं हूं शॉन और प्रोग्राम है नकारा हक। नाजरीन, अभी कल ही की एक स्टोरी है जिसके अंदर इट्स अ पॉलिटिकल कमेंट, तो उस पर मैं ज़्यादा टिप्पणी नहीं देना चाहूँगा, पर मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि आर्टिस्ट आर लाइक सॉफ्ट टारगेट्स, तो सबसे पहले आर्टिस्ट ही टारगेट होते हैं, विच इज अनफॉर्चुनेट। Very small fish in a very very large situation. So if you're targeting attention towards actors, then you have to come up with a much bigger solution at a much larger level. I've always embraced values of friendship and brotherhood towards any nationality, and much like nationalities embrace Indians abroad as well. So I'm hoping that an amicable, friendly, brotherly. तो जैसा कि आपने देखा नाज़रीन कि ये भी एक एक रद्द-ए-अमल था उनकी तरफ से, और उन्होंने जिस तरीके से react किया ऐसी बातों पर। तो इसके अलावा ऐसे भी एक्ट्रेस थे इंडिया के अंदर जिन्होंने जो के यानी मेरी नज़र में जो ए ग्रेड भी नहीं है, जिनको हम बेसिकली बी ग्रेड सी ग्रेड कहते हैं, और वो बहुत कम काम करते हैं लेकिन टेलीविजन पे दिखते हैं और बहुत कम लोग उनको पसंद करते हैं। तो उनकी भी एक दो क्लिप्स मैं आपको दिखाता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। शहीद मारे गए तो किसी पाकिस्तानी एक्टर ने इंडिया में रहकर ट्वीट नहीं किया, ना कि दुख जाहिर किया, तो ये गलत बात है। उन लोगों को दुख नहीं होता है, लेकिन हमारे यहाँ की लड़कियाँ उनके
फैंस है और करण जौहर, करण जौहर को समझाओ यार, करण जौहर पाकिस्तान से ले आता है, ये मतलब क्या चक्कर है यार। शाहरुख खान की रही फिल्म में भी एक एक्ट्रेस डेब्यू करे तो क्या शाहरुख खान को क्या कहना चाहिए? मैं शाहरुख भाई से ये कहूंगा कि भाई यहाँ पे लड़कियां मर गई है क्या यार, आप कहाँ पाकिस्तान से लड़कियां ला रहे हो? और बस यही कहूंगा कि यू आर अ किंग खान एंड अल्लाह ब्लेस यू, प्लीज भाई ये सब चीजों से बचिएगा। उन्हें हटा देना चाहिए यार, अब तो बन गई है फिल्म, अभी हिंदुस्तान का नुकसान हो जाएगा। ये दोनों फिल्में चलने दो, उसके बाद देखा जाएगा। शाहरुख खान है, आमिर खान है, कितने अच्छे आर्टिस्ट हैं, आप मुझे बताइए क्या कैलिबर नहीं है हमारे आर्टिस्टों में कि आपको वहाँ से आर्टिस्ट बुलाने पड़ते हैं, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, आप आर्टिस्ट बुलाते हो किसके परमिशन से? जबकि सिंटा में मैं थी, गजेंद्र चौहान जी जब प्रेसिडेंट थे, पंकज जी सेक्रेटरी थे, हम लोग जब काम कर रहे थे इस मुद्दे में, हमने बहुत आवाज उठाई थी, हमने शोकॉज नोटिस दिए थे, हमने शोकॉज नोटिस इस बुनियाद में दिए थे कि प्रोड्यूसर इसमें कुछ एक्शन लेगा। तो जैसा कि आपने देखा नाज़रीन के इस वक्त इन्होंने किस तरीके की बातें की हैं, जबकि उनकी अपनी कोई हैसियत नहीं है उनकी अपनी इंडस्ट्री के अंदर, और वह इस तरह की बातें करते हैं। बहरहाल आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ पांच बहुत बड़े नाम पाकिस्तान के होंगे जिन्होंने बहुत काम भी किया है, चाहे वो डायरेक्शन के लिहाज से हो, चाहे वो फिल्म डायरेक्शन के लिहाज से हो, चाहे वो एक्टिंग के लिहाज से हो, या फिर वो चाहे इंडिया के अंदर खुद जाकर काम करने के लिहाज से हो। तो हम उनसे बात करेंगे। सबसे पहले जो हमारे साथ होंगे वो होंगे सैयद नूर साहब, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सैयद नूर साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच में एक्टर्स को पीसा जाता है, एंटरटेनमेंट को टारगेट किया जाता है क्योंकि वो सॉफ्ट कॉर्नर्स होते हैं, आपका क्या इसमें एक एक रिव्यू है इस चीज के बारे में? इंडिया एक बड़ी मार्केट है, वहां जाके ऑब्वियसली इनको मार्केट मिलती है, नाम मिलता है और पैसा बहुत है, पैसा भी मिलता है डेफिनेटली। तो हर किसी का एक ख्वाहिश होती है आगे बढ़ने की। जैसे अगर आप ब्रिटिश फिल्म इंडस्ट्री को देखें तो वहाँ के जितने भी एक्टर हैं, शैन कॉनरी वगैरह जो है, सबकी ये कोशिश हुई कि हॉलीवुड में जाके काम करें, रनिंग किया, ये कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन बुरी बात वहाँ आती है जब आप उंगली उठाई जाती है या आपसे सीख की जाती है, वो आपकी नहीं आपके मुल्क की जाती है, तो वहाँ आके जरा बुरा फील होता है, और फील होना भी चाहिए। पक्की पॉलिसी होनी चाहिए जो पाकिस्तान की तरफ से भी और उधर से भी, कि जिस पॉलिसी के तहत एक्सचेंज हो, जैसे हर चीज एक्सचेंज होती है, तो पाकिस्तान से जब आर्टिस्ट जाए तो एक पॉलिसी के तहत जाए, और जब पॉलिसी के तहत जाएंगे या हुकूमत के सरकारी तौर पर यहाँ से जाएंगे, परमिशन के साथ जाएंगे, तो डेफिनेटली। राइट राइट, थैंक यू सो मच सैयद नूर साहब, और आपने अपना कीमती वक्त निकाला, आप बहुत मशहूर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान के, और आप